हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। और आप देख पा रहे हैं कि इंडोर वैरायटी जो एग्लोनेमा है उसको हमने यहाँ पे पॉट करके पहले पॉट कर लिया था। अब यहाँ पे डाल दिया जहाँ पे शेड है, जहाँ पे धूप ज़रूरत भी नहीं है प्लांट को उतना और है भी नहीं, तो हमने उस वाली जगह में हमने ये रख दिया है। और इसके साथ साथ डिफेनबैकिया का जो हमने स्टेम कटिंग किया था वो हमने पानी में रखा था थोड़ी देर के लिए। ज़्यादा नहीं रख सकते ना, मॉस्किटो के लार्वा आ जाएंगे। तो फिर उसमें नोट थोड़ा डेवलप हो गए, जहाँ से निकलेंगे हमारे जो न्यू जो हमारे जो प्लांट है वो निकलेंगे, वो हमने डाल दिया। तो डिफेनबैकिया का भी हमने इस तरह से उसको भी डाल दिया और स्टेम कटिंग भी डाल